हेलो स्टूडेंट्स, मैं अभिषेक सिन्हा एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं आप ही के इस चैनल अभिषेक सिन्हा प्रैक्टिकल प्रोग्रामिंग ट्यूटोरियल में। सी के इस ग्राफिक्स ट्यूटोरियल में आज हम बात करेंगे कि कैसे किसी शेप के अंदर, यानी रेक्टेंगल हो, सर्कल हो या कोई भी शेप हो, उसके अंदर हम कलर कैसे फिल करते हैं। तो अभी तक मैंने जो शेप बताया है उस शेप में अभी तक हमने रेक्टेंगल को बताया है, तो हम रेक्टेंगल के अंदर कोई भी कलर को फिल कैसे करते हैं वो देखेंगे। क्योंकि हमने इस प्रीवियस क्लास में रेक्टेंगल को बस ड्रॉ करना सीखा था। अगर आपने मेरा स्टार्टिंग से वीडियो देखा है तो आपको अभी तक पता है कि हम कैसे रेक्टेंगल को ड्रॉ करते हैं। ओके, तो जनरली जो हम रेक्टेंगल को ड्रॉ करते हैं, एक्चुअल में ये कोड रेक्टेंगल का ही है जो मैंने बनाया था, बट यहाँ रेक्टेंगल का जो आर्गूमेंट्स हमने यहाँ पास किया है वो डिफरेंट है। तो एक बार मैं आपको बस रन करके दिखाता हूँ सिंपली। देखिए एक रेक्टेंगल ये हो गया, इसका आउटपुट आपको दिख रहा है, ठीक है। तो चलिए अभी मैं इसके बारे में बताने वाला हूँ। अगर आपने अभी तक रेक्टेंगल का मेरा वीडियो नहीं देखा तो आप उसे देख ले, बट मैं थोड़ा सा यहाँ पे हिंट आपको दूंगा। और ये सब पूरा जो भी कैसे कैसे लिखते हैं ग्राफिक्स ड्राइवर, जी मोड, इस सब के बारे में मैं बताते आया हूँ अभी तक। तो इस वीडियो में आई थिंक इसे बताने की ज़रूरत नहीं है। ओके, बट मैं एक बार रीड कर देता हूँ जो कि मैंने क्या क्या लिखा है। तो सबसे पहले है 3 हेडर फाइल हमने इंक्लूड किया है, stdio.h, conio.h एंड graphics.h। graphics.h हेडर फाइल इसलिए इंक्लूड किया कि इसमें हम ग्राफिक्स के कुछ फंक्शंस यूज कर रहे हैं और साथ ही साथ ग्राफिक्स ड्राइवर को इंक्लूड करवाते हैं। तो ये ग्राफिक्स इनिट ग्राफ एक फंक्शन है जो कि graphics.h हेडर फाइल के अंदर आता है। तो इस इनिट ग्राफ में हम 2 आर्गूमेंट्स पास करते हैं। 2 जो आर्गूमेंट्स है वो इंटीजर का एड्रेस पास होता है, जी ड्राइवर एंड जी मोड। जी ड्राइवर जो इसमें हमने डिटेक्ट का मैक्रो दिया है इसमें, और जी मोड, तीन दोनों को रेफरेंस पास करते हैं, उसके बाद पाथ देते हैं। इसके बारे में मैं फुल्ली डिटेलली बताया हूँ अपने फर्स्ट वीडियो में। तो आप अगर नहीं जानते तो मेरा फर्स्ट वीडियो देख ले। ओके, उसके बाद जैसे इससे प्रीवियस वीडियो में मैंने बताया था कि रेक्टेंगल कैसे बनाते हैं, ड्रॉ है रेक्टेंगल वाले वीडियो में। तो इस वीडियो में मैं उतना रेक्टेंगल के बारे में बात नहीं करूँगा, ठीक। रेक्टेंगल ड्रॉ कैसे करते हैं वो आप जान रहे हैं। इस वीडियो में मेरा मेन फोकस है कि कैसे हम कलर को फिल करते हैं। ओके, कलर को यानी किसी शेप के अंदर फिल करते कैसे है। तो मैंने पहला शेप जो रेक्टेंगल बनाया उसी के अंदर कलर फिल करेंगे। तो ये जो रेक्टेंगल जो हमने बनाया है, अगर रेक्टेंगल बनाने नहीं आता है तो आप मेरा जस्ट इससे प्रीवियस वाले वीडियो ड्रॉ ऑफ रेक्टेंगल उसका देख ले। उसके बाद सेकेंड जो कलर कैसे डिफरेंट ऑल कलर्स का मैंने वीडियो बनाया है वो भी देख ले। अगर आपको नहीं पता चल रहा है कैसे देखना है तो आप सिंपली हमारे इसी चैनल के प्लेलिस्ट में जाए, सी प्रोग्रामिंग का जो प्लेलिस्ट है उसे ओपन करें, उसमें आपको वीडियो हमारे मिल जाएंगे अभी तक जो हमने ग्राफिक्स का वीडियो बनाया है। ओके, तो ये अभी स्टार्टिंग ही पॉइंट है, आप वहाँ से देख के सीख सकते हैं। 2-3 वीडियो ही वहाँ है। हाँ, तो हमारा जो मेन फोकस है आज है वो कैसे हम कलर फिल करते हैं बिना टाइम वेस्ट करें। हम पहले आज का हेडिंग लिख ले कमेंट्स के अंदर कि हमें सीखना क्या है। तो डेमो टू फिल पैटर्न, PATTERN। मैंने पैटर्न क्यों लिखा है बताऊंगा। फिल पैटर्न एंड कलर इन द शेप। तो मैं यहाँ रेक्टेंगल लेता हूँ, RECTANGLE। आप कोई भी शेप कर सकते हैं। तो किसी शेप के अंदर हम पैटर्न और कलर कैसे फिल करते हुए लिखा है डेमो टू फिल पैटर्न एंड कलर इन द रेक्टेंगल। मैं रेक्टेंगल में बता रहा हूँ और सभी शेप में बताऊँगा, अभी तक मैंने रेक्टेंगल पढ़ा है इसलिए। सभी शेप का मतलब क्या है, सर्कल वर्कल सब मैं बताऊँगा। तो पहले ध्यान दीजिए रेक्टेंगल हमने यहाँ ड्रॉ करके रखा है। तो इसका एक बार अगेन मैं आउटपुट दिखाता हूँ क्योंकि वहाँ बताना कुछ ज़रूरी है। यहाँ देखिए रेक्टेंगल जो बना है, तो ये रेक्टेंगल बना कैसे है तो आपको दिख रहा होगा, एक आउटलाइन बना हुआ दिख रहा है वाइट कलर का। मैं बार बार बोला हूँ वाइट कलर का। तो ये वाइट जो होता है, वाइट का याद रखिएगा, इस चीज़ को मैं बार बार अगेन रिपीट करूँगा। तो वाइट का जो मैक्रो होता है, वाइट का जो न्यूमेरिक वैल्यू होता है वो होता है 15। आपको मैं अगर नहीं पता है मैक्रो तो मेरे ऑल कलर्स वाले वीडियो पे जाके देख सकते हैं ग्राफिक्स में। तो ये 15 होता है। इस तरीके से ध्यान दीजिए 0 to 15 कलर्स होते हैं। ओके,
हमारे ग्राफिक्स में, जो आपको मैंने बता के रखा हुआ हूँ। तो ये इस बॉर्डर को आप याद रखिएगा, वो है बॉर्डर। बॉर्डर कलर क्या है? वाइट। वाइट का वैल्यू क्या होता है? 15। क्लियर है? अब हमको किसी भी शेप के अंदर कलर फिल करने के लिए दो फंक्शन की ज़रूरत है, और वो दो फंक्शन लिखते कब है? जब हम शेप ड्रॉ करते हैं उसके बाद। तो पहला जो फंक्शन है वो है सेट स्टाइल फंक्शन, SET, सेट, STYLE, स्टाइल। सेट स्टाइल, सेट फिल स्टाइल है, सेट फिल, क्योंकि फिल करते हैं, सेट फिल स्टाइल, STYLE। तो किसी शेप के अंदर हम जो से स्टाइल फिल करते हैं उसको बताते हैं। ध्यान दीजिएगा, यहाँ मैंने स्पेस दिया है क्योंकि ये दो आर्गूमेंट्स लेता है। पहले मैं सेट फिल स्टाइल के बारे में थोड़ा आपको बता दूँ। यहाँ आपको सब कुछ मिल जाएगा, टॉपिक सर्च में आए सेट फिल स्टाइल। देखिए यहाँ graphics.h के अंदर सेट फिल स्टाइल है। इसका काम क्या है आप एक बार पढ़ ले। रिमार्क्स में लिखा हुआ सेट फिल स्टाइल इज द करेंट फिल पैटर्न एंड फिल कलर। दो चीज़ ये फिल करता है, पैटर्न और कलर। पैटर्न के बारे में समझ लीजिए, तो यहाँ पैटर्न में बोल रहा हूँ, आप सब समझ लीजिए। कलर आप समझ रहे हैं कि 0 to 15 कलर है, दिख रहे हैं आपको। टर्बो सी में 2-3 कलर आपको दिख रहा होगा, नीचे वाला ब्लू, ऊपर वाला ये सियान, ठीक है। ये डिफरेंट कलर्स दिख रहे हैं। पैटर्न भी आपको 2 पैटर्न अभी तक दिख रहा होगा। पहला पैटर्न है ये, और ये ब्लू वाला और सियान वाला, ये दोनों ही है आपका सॉलिड पैटर्न। ओके, दूसरा पैटर्न अब मैं कहाँ है वो दिखा रहा हूँ। दूसरा पैटर्न है वो जो ये कर्सर जो हम यहाँ रोटेट करते हैं, ये कर्सर। तो ये कर्सर जहाँ रोटेट कर रहा है तो यहाँ पे भी रेक्टेंगुलर बॉक्स है। इस रेक्टेंगुलर बॉक्स में आपको डॉटेड ब्लू कलर का दिख रहा है, तो ये है पैटर्न। तो इस पैटर्न को, बहुत सारे पैटर्न है, 0 to 12 पैटर्न है, उसका भी मैं आपको पूरा डिटेल दे दूंगा क्या क्या है वो पैटर्न्स। उसका कुछ न्यूमेरिक वैल्यू होता है, डिफरेंट न्यूमेरिक वैल्यू आप डाल के देख सकते हैं। मैं उसका दे दूंगा कि कौन कौन से पैटर्न होते हैं। तो आप पहले प्रैक्टिकल कर ले, उसके बाद समझ में आ जाएगा डिफरेंट पैटर्न्स क्या क्या और भी हो सकते हैं। तो यहाँ से ये हो गया, आपको 2 पैटर्न दिखा दिया। तो यानी जो सेट फिल स्टाइल है वो 2 चीज़ लेते हैं। पहला है पैटर्न, यहाँ देखिए आप डिक्लेरेशन में पैटर्न पहले, उसके बाद कलर। तो कलर आप कोई भी डाल सकते हैं, और पैटर्न आपका जो मन 0 to 12 कोई भी पैटर्न डाल सकते हैं। पैटर्न के बारे में बताऊंगा। तो यहाँ देखिए पैटर्न के बारे में, जस्ट इसके जस्ट वीडियो को लोड करते ही मैं पैटर्न का एक अलग वीडियो बना दूंगा, ओके, जिसमें आप सब पैटर्न दे सकते हैं। कुछ ही मिनट का वीडियो रहेगा वो। देखिए पैटर्न के लिए मैं 0 to 12 है, तो सपोज मैं यहाँ 2 दे रहा हूँ। 2 मेरे ख्याल से सॉलिड का होगा। जैसे आपको ब्लू दिख रहा था, सियान दिख रहा था, वो है सॉलिड पैटर्न, ओके, यानी पूरा सॉलिड कलर दिखेगा। और इसमें आप कोई भी कलर चाहते हैं, ब्लू का न्यूमेरिक वैल्यू होता है 1, मुझे याद है, मैंने आपको बताया था। अगर आपको भी याद होगा तो बिल्कुल सही है, नहीं तो आप कलर वाले में मेरे वीडियो पे जाके देख सकते हैं, वो भी 2-3 मिनट, कुछ मिनट का वीडियो है, ओके। तो वहाँ से आप कलर का वो स्क्रीनशॉट लेके अपने पास रख ले। 15 कलर होते हैं। तो ये 1 दिया है, ये ब्लू करेगा और ये सॉलिड। तो पूरी स्क्रीन अच्छी तरीके से, जितना दूर का एरिया मेरा ये रेक्टेंगल है उतना दूर वो ब्लू हो जाएगा, आप देखेंगे। लेकिन ब्लू सिर्फ इतना करने से नहीं होगा, अभी तक हमने स्टाइल बताया है। फिल करने का भी एक फंक्शन होता है, वो है हमारा FLOOD, फ्लोड, FILL, फिल, फ्लोड फिल। यहाँ देखिए कुछ मैं स्पेस दे रहा हूँ कि आर्गूमेंट्स लेता है। फ्लोड फिल नाम से क्लियर है, फिल करना, पूरा भर कर वो फिल करता है पूरे शेप के अंदर। तो फ्लोड फिल का मैं आपको दिखा दूँ, ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट बताना पड़ेगा मुझे। तो पहले आपको दिखाता हूँ डिक्लेरेशन। देखिए फ्लोड फिल में देखिए 3 आर्गूमेंट्स है, एक एक्स, दूसरा वाई, तीसरा है बॉर्डर, ठीक है। तो ये वही बॉर्डर है जिसके बारे में मैंने आपको जब रन किया था रेक्टेंगल को, तो देखने के लिए बोला था कि हमारा जो आउटलाइन है रेक्टेंगल का वो किस कलर का है। तो वाइट का न्यूमेरिक वैल्यू कितना होता है? 15। ये मैंने इसलिए बता के रखा था इसके बारे में बताने के लिए। बट मैं पहले एक्स और वाई को बता दूँ, एक्स एंड वाई क्या है। ध्यान दीजिए यहाँ पे एक्स एंड वाई के बारे में लिखा एक्स वाई इज ए सीड पॉइंट। सीड पॉइंट क्या है उसमें थोड़ा सा पढ़ ले आप, तब वो समझ में आ जाएगा, तो फिर बताऊँगा ही आपको। बोला है सीड पॉइंट क्या है, तो बोला इफ़ द सीड पॉइंट इज विदिन एन इनक्लोज्ड एरिया। किसी एरिया के अंदर मेरा सीड पॉइंट आता है, मतलब एक्स और वाई पॉइंट आता है। एक्स और वाई एक पॉइंट होगा, ठीक। एक्स और वाई पॉइंट अगर आता है किसी इनक्लोज एरिया में, जैसे मैंने रेक्टेंगल बनाया है उसके किसी भी अंदर में,
अगर उस एरिया के अंदर में अगर मेरा पॉइंट आ रहा है तो उसके इनसाइड फिल कर देगा जो भी हमने कलर लिखा है, पैटर्न लिखा है वो। अगर वो जो सीड पॉइंट है मेरा एक्स और वाई का जो पॉइंट है वो एरिया के बाहर आ रहा है तो एरिया के बाहर फिल कर देगा, मतलब जो शेप बना है उस शेप के बाहर फिल कर देगा। इसको समझाने के लिए मैं MS पेंट खोलता हूँ जो समझाता हूँ आपको। देखिए MS पेंट आपको पूरा स्क्रीन दिख नहीं रहा होगा, बट मैंने MS पेंट खोला है। तो सपोज ये जो रेक्टेंगल है, इस रेक्टेंगल में हमें कलर फिल करना है। तो ये यहाँ से y कोऑर्डिनेट एंड यहाँ से x कोऑर्डिनेट, ओके। एक मैं ऊपर भी लाइन लेता हूँ सिमिलरली, इस टाइप का लाइन ले लिया, ओके। क्योंकि रेक्टेंगल बनाते हैं तो लेफ्ट राइट टॉप बॉटम देते हैं, ओके। चलिए, तो यहाँ जो है, एक मिनट मैं थोड़ा कलर चेंज करके बताता हूँ आपको। हाँ, सपोज यहाँ से यहाँ तक जो हमने लिया था रेक्टेंगल का वो था 20, ओके। और ऊपर से टॉप टू बॉटम लिए थे वो भी था 20। 20 के बीच यानी x एंड y, ये हो गया x और ऊपर से नीचे का हो गया y। 20 के अंदर यानी कोई भी पॉइंट हम लेते हैं उसका कोई ना कोई x रहेगा, x कोऑर्डिनेट, एंड कोई ना कोई y कोऑर्डिनेट एंड x कोऑर्डिनेट रहेगा, ओके। तो ऐसा करने से अगर वो पॉइंट अगर इनसाइड आता है, अंदर में आता है, तो पूरी जो भी मेरा कलर है वो अंदर फिल हो जाएगा, ओके। अगर मेरा ये सीड पॉइंट अंदर ना आकर के अगर ये बाहर ही आ गया, ओके, बाहर आने का मतलब क्या, यानी ये 10 से कम यानी 20 से कम, सपोज 10 पे ही रह गया है, 12 पे ही रह गया, यानी 20 से कम 18 तक 19 तक रह गया तो ये बाहर हो जाएगा। यहाँ भी अगर ये बाहर रह गया यानी यहाँ कहीं ये रहे तो पूरी ये जो भी कलर है वो कहाँ बाहर फिल हो जाएगा, ओके। हमें अंदर फिल करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, x पॉइंट से ज़्यादा, मतलब 20 से ज़्यादा यानी 21, 22, 23 कुछ भी डाल सकते हैं, और ऊपर से जितना लिए है उससे भी ज़्यादा डाल देंगे तो उस एरिया के अंदर में फिल होगा, ओके, ठीक है। तो पहले हम x एंड y डाल दें, उसके बाद हम आपको बताते हैं बॉर्डर के बारे में, ओके। ये थोड़ा भागने लगता है, कोई बात नहीं। यस, तो फ्लोट फिल में हमें सिंपली 2 पॉइंट लेना था। तो यहाँ 20 हमने लिखा है ऊपर में, तो मैं 25 और 23 भी ले सकता हूँ, कोई बात नहीं, 23 भी 20 से ज़्यादा होता है। और दूसरा है बॉर्डर। ध्यान दीजिए मैंने यहाँ खोला था बॉर्डर, और फिर टॉपिक सर्च करके दिखाता हूँ। मैंने था फ्लोट फिल लिखा था, फ्लोट फिल। यहाँ है बॉर्डर। बॉर्डर के बारे में समझिए कि मैंने बोला कि जब हम रेक्टेंगल को ड्रॉ किए थे, रेक्टेंगल जब आउटपुट में शो किया था, ओके, जिस टाइम रेक्टेंगल आउटपुट में शो किया था, पर मैं फिर से दिखा दूँ, रेक्टेंगल अगर आउटपुट में शो किया था तो यहाँ तो ब्लैक शो कर रहा है ना, लेकिन वहाँ क्या था, हमारे डॉस जैसे हम रन किए तो स्क्रीन ब्लैक था, बस एक वाइट कलर का बॉर्डर बन करके वो आउटपुट शो किया था। तो वाइट कलर का ये बॉर्डर था, तो उस वाइट कलर का जो वाइट था, WHITE, ये जो वाइट कलर था, तो वाइट कलर का न्यूमेरिक वैल्यू होता है 15, ठीक है, आप देख सकते हैं कलर कोड में। तो 15 होता है, तो हम 15 यानी आपको जिस कलर का है वो कलर डालना पड़ेगा। अगर ये मैंने जो आउटलाइन दिया है वो आउटलाइन बाय डिफ़ॉल्ट वाइट होता है, वाइट का जो वैल्यू होता है सो 15 होता है, तो इसलिए मुझे 15 डालना पड़ेगा, ओके। ओके, ये सब भाग गया, कोई बात नहीं। FLOOD फ्लोट फिल, ये हमने दिया था 25 और ये हमने दिया था 23, हाँ। और उसके बाद मैंने बोला है कि 15 डालना पड़ेगा, तो 15 वाइट कलर के लिए
तो अब ये जो एक्स एंड वाई है वो किसी पॉइंट के अंदर आ रहा है, ठीक, किसी पॉइंट के अंदर आ रहा है। और जो ये 15 है, वो जो बॉर्डर था मेरे वाइट कलर का, वो अगर वो बॉर्डर डिटेक्ट करेगा तभी ये फिल होगा। अगर आप कोई भी डिफरेंट अगर कलर का बॉर्डर है और आपको डिफरेंट यहाँ पे न्यूमेरिक वैल्यू दे दे, यानी कोई डिफरेंट कलर दे दे, तो वो फिल नहीं होगा, वो आउटसाइड द स्क्रीन चला जाएगा। इसको मैं एक बार रन करके दिखाता हूँ वो कर रहा है या नहीं। तो यहाँ देखिए एक पैटर्न शो कर रहा है। मैंने सोचा था सॉलिड पैटर्न लेता होगा 2, लेकिन सॉलिड पैटर्न 2 नहीं है। आपको दिख रहा होगा जिस एरिया में वाइट कलर का जो ये रेक्टेंगल है, इसमें ब्लू कलर का एक पैटर्न शो कर रहा है। चलिए इसको हम एक बार 1 करके देखते हैं, कहीं सॉलिड पैटर्न शो करे सेट फिल स्टाइल में। यस, देखिए 1 में पूरा पूरी ब्लू हो गया। तो अब मैं थोड़ा बताता हूँ आपको, यानी आप पैटर्न से तो क्लियर है, यानी 1 किया तो ये, 2 किया तो ये, ठीक है, पैटर्न तो क्लियर है। 3 करेंगे तो कुछ और पैटर्न दिखेगा, दिखा, ठीक। तो हम यहाँ 1 किए थे सॉलिड पैटर्न के लिए, ये पूरा पूरी ब्लू है, जैसा हमको स्क्रीन दिख रहा है ऐसा उसी टाइप का आपको यहाँ दिख रहा है आउटपुट। हाँ, आप कलर चेंज करना चाहते हैं, मैं कलर का भी मुझे न्यूमेरिक वैल्यू याद है, कुछ कलर का हमने याद करके रखा है। तो कलर का रेड कलर का होता है 4, तो यहाँ देखिए आपको पूरा पूरी रेक्टेंगल रेड कलर का दिख रहा है, ठीक है। कुछ अगर इसमें पैटर्न चाहते हैं तो डाल दीजिए कुछ पैटर्न। 2 देखिए किस टाइप का होता है, देखिए ये पैटर्न है, ठीक। तो हम चाहते हैं फिर से ब्लू करना, ब्लू, और पैटर्न आई थिंक 7 डाल के देखते हैं क्या होता है। एक हमने पैटर्न दूसरा था वही है, नहीं ये अलग अलग पैटर्न है, आपको मैं पैटर्न के बारे में दे दूंगा। और तो इसे मैं 1 ही रन देता हूँ और पूरा ब्लू कर देता हूँ, ठीक है। हाँ, अब जो मैंने एक चीज़ और बताता हूँ आपको रन करके, एक चीज़ और बताना है मुझे। हाँ, जो आउटलाइन आपको दिख रहा है वो वाइट कलर का है, तो इस वाइट कलर के कारण ही इसके अंदर ये गया है। पहला तो सीड पॉइंट के कारण गया है, दूसरा किसके कारण गया है, वो जो बॉर्डर मैच कर रहा है कलर तब। अब ध्यान दीजिए, मैं बॉर्डर के कलर को चेंज कर देता हूँ। सपोज मैं बॉर्डर के कलर को 1 ही रहने देता हूँ, तो बॉर्डर कलर तो चेंज हो गया। अब देखते रन करके क्या वो हो रहा है या नहीं। देखिए ये बोला था क्या, अगर बॉर्डर अगर मैच नहीं करता है तो वो बाहर में फिल हो जाएगा कलर, तो पूरा पूरी बाहर में फिल हो गया। अगर फिर से मैं 15 कर रहा हूँ तो बॉर्डर को मैच कर लेता है और तब उसके अंदर फिल करता है। देखो उसके अंदर फिल किया। तो आपके मन में एक क्वेश्चन उठ रहा होगा कि क्या हम उस बॉर्डर के कलर को भी चेंज कर सकते हैं? यस, बिल्कुल कर सकते हैं। तो उसके लिए एक फंक्शन है, उससे हमें लगाना पड़ेगा। देखिए पहला तो है रेक्टेंगल, शेप बनने के बाद हम उसमें कलर करते हैं। अगर आप आउटलाइन पहले ही आप बनाना चाहते हो रेक्टेंगल बने, उसका आउटलाइन रेड रहे बाय डिफ़ॉल्ट, ओके, तो आपको रेक्टेंगल बनने से पहले ही एक फंक्शन डाल करके उस आउटलाइन कलर को चेंज करना पड़ेगा। तो वो है फंक्शन सेट, COLOR। तो एग्जैक्टली इस वीडियो में आपको 3 फंक्शन बता दे रहा हूँ। सेट कलर, अगर आप चाहते हैं उसे रेड करना, तो मैंने बताया रेड के लिए होता है 4, तो सेट कलर 4, ओके। सेट कलर कर देने से वो रेक्टेंगल के चारों तरफ हो जाएगा आपका रेड कलर का बाउंड्री, ठीक। लेकिन फिर हमने यहाँ कर दिया है 15, तो ये 4 रेड कलर है, 15 आपका वाइट कलर है, तो ये बॉर्डर मैच नहीं करेगा और पूरे ओवरफ्लो हो जाएगा, पूरा पूरी ब्लू ब्लू हो जाएगा। मैं रन करके दिखाता हूँ आपको। देखिए पूरा पूरी ओवरफ्लो हो गया। लेकिन आप जिस कलर का बॉर्डर है उसी कलर का हमें क्या करना पड़ता है, यहाँ फ्लोट फिल में डालना पड़ता है। तो मेरा बॉर्डर किस कलर का हुआ इस टाइम, रेड कलर का 4, तो हमें भी यहाँ पे 4 डालना पड़ेगा। देखिए तो रेड कलर का बॉर्डर हो जाएगा। तो आपको दिख रहा होगा पूरे चारों तरफ रेड कलर का बॉर्डर बना हुआ है आउटपुट में, और ब्लू मेरा ये स्क्रीन है, ठीक, ओके। तो आई थिंक आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर है। तो इस तरीके से आप चाहते हैं कि एक और रेक्टेंगल बनाना इसके ऊपर, यानी इस ब्लू वाले के ऊपर रेक्टेंगल और बनाना, जिस टाइप का रेक्टेंगल आपको यहाँ दिख रहा होगा। ये ब्लू स्क्रीन है, इसके ऊपर में जहाँ पे फाइल एडिट टेक्स्ट दिया हुआ है, ठीक। तो इस टाइप का भी आप उसके ऊपर बॉर्डर बना सकते हैं। तो उसके ऊपर भी आप बॉर्डर ये इस टाइप का ये रेक्टेंगल बना करके कलर फिल कर सकते हैं, ठीक। तो ठीक है, तो आप यहाँ पे डिफरेंट लूप चला करके भी आप अलग अलग कलर दे सकते हैं। उसमें डिले लगा करके भी आप चेंज कर सकते हैं,
ओके, तो मैं डिले के बारे में भी पिछली क्लास में बताया था, मतलब टाइमिंग वो स्लो करने के लिए हम करते हैं, आउटपुट को दिखाने के लिए। तो एक्चुअल में आपको 3 यहाँ फंक्शन बताया है, सेट कलर, उसके बाद सेट फिल स्टाइल, फ्लोट फिल। तो इस पे आप प्रैक्टिस करेंगे, आप प्रैक्टिस करेंगे तभी आपको ये अच्छे से और क्लियर होगा, कि फर्स्ट टाइम आपको थोड़ा मुश्किल हो रहा होगा आई थिंक, नहीं तो आप इसे एक बार प्रैक्टिस करें अगेन इस वीडियो को देख करके, तो आपको पूरी कॉन्सेप्ट क्लियर होगी, मेरी गारंटी है। ओके, तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। लेकिन मैं एक चीज़ और बताता हूँ कि इसके बाद ही जस्ट मैं वो सभी पैटर्न्स 12 पैटर्न्स के बारे में वीडियो भी अपलोड करूँगा। जस्ट इसके वीडियो के नीचे भी आप उस वीडियो को लगे हाथ देख लीजिएगा। ओके, तो अभी के वीडियो के लिए बस इतना ही। बट जाने से पहले मैं एक बार आपको बता देता हूँ कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप न्यू व्यूअर्स हैं, तो आप सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस टाइप के वीडियोस आते रहेंगे। और साथ ही साथ हमारे इसी चैनल के अंदर हमारे कई प्लेलिस्ट है, जिसमें डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस सच एज C++, PHP, SQL, ये सभी वीडियो ऑलरेडी चल रहे हैं, तो उसे भी आप वहाँ देख सकते हैं। ओके, और न्यू व्यूअर्स के लिए एक और रिक्वेस्ट है कि अगर आपको और भी हमारे वीडियो देखने हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और वो जो घंटा दिखेगा उस घंटे को मार के तोड़ दो, क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट वो घंटी है, तोड़ दो आप। जिसके तोड़ने से यानी इसको प्रेस करने से ही आपको नोटिफिकेशन मिलेगा कि मैंने वीडियो अपलोड किया है, आप उसे इजीली देख सकते हो। ओके, एक चीज़ और कि हमारी एक फेसबुक पेज है, BCA SRKG 16 टीम फेसबुक पेज है। उस पेज में डिफरेंट हमारे वीडियोस के लिंक वहाँ आपको मिल जाएंगे, सभी वीडियोस हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स वहाँ पे हैं, तो आप उस पेज को लाइक कर ले, ताकि हम अगर कोई अपडेट करें तो वहाँ से भी आपको अपडेट मिल सके। ओके, आज के लिए वीडियो के लिए बस इतना ही। थैंक्स फॉर वॉचिंग।